जी हाँ, तो ये है A6 मॉडल सैमसंग का जो नया लॉन्च हुआ है। तो आज हम इसको जो है अनबॉक्स करेंगे। इसका नाम है A6 Infinity। तो मेरे साथ है गौरव शर्मा जी जो कि अनबॉक्स करेंगे इसको। ये हम इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए जा रहे हैं। सैमसंग का लेटेस्ट लॉन्चिंग 18 जो पिछले हफ्ते ही लॉन्च हुआ है इन्फिनिटी डिस्प्ले के साथ। एक बार इसकी MRP दिखा दो। जी हाँ, इसकी MRP आप देखिए 23,500 है। ये मार्केट में 22,000 के लगभग बिक रहा है। मैं इसको खोलने के लिए जा रहा हूँ। ये है न्यू लॉन्चिंग सैमसंग A6 इन्फिनिटी डिस्प्ले के साथ। न्यू लुक गुड एच टू एच डिस्प्ले है और बैग भी बहुत सुंदर तरीके से बनाया गया कंपनी ने, और फिंगरप्रिंट सेंसर भी बैग में दिया गया है। चलो इसको बाद में देखते हैं, पहले हम इसकी एक्सेसरी देखेंगे इन बॉक्स में क्या क्या है। जैसे कि ये जो अक्सर जो मैनुअल होते हैं स्टार्टअप किक A6 का, इसमें कुछ न्यू एडिशन दिए होंगे कि कैसे आपने सिम कैसे डालनी है, कैसे कैसे इसको चलाना है। और इसके साथ ये दिया गया है सिम ट्रे इंजेक्शन पिन, अक्सर सभी बॉक्स में मिलती है। और इसके साथ ये चार्जर, इसका चार्जर है, ये आपको मिलेगा। हाँ, बड़ी बात है कि मेड इन इंडिया दिख रहा है इसमें। और इसके साथ चार्जिंग केबल है। तो ये 3 एम्पेयर का है जो आपको मिलेगा 1.55 एम्पेयर का, जो कि ज़्यादा हैवी नहीं रहता, लेकिन नॉर्मल हैवी चार्जर नहीं आता। तो ये सैमसंग के यूनिक हेडफोन मैक्सिमम सभी फ़ोनों में आते हैं। ये लगभग 20,000 के फ़ोनों तक सभी में ये हेडफोन यूज़ किए जाते हैं। अच्छे हैं टॉकिंग के लिए, कन्वर्सेशन के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं ये हेडफोन। हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे एमोलेड डिस्प्ले की इन्फिनिटी। ये देखिए सैमसंग का A6, ये 2 वेरिएंट में आया है, 32 GB और 64 GB के। 2 वेरिएंट में आ रहा है 32 GB और 64 GB के साथ। ये देखिए कैमरा इसका दिया गया है 16 मेगापिक्सल, और नीचे इसके देख रहे हैं फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, और फ्रंट में दिया गया फेस रिकॉग्निशन। देखिए स्लीक किया गया है इसको, इससे हैंडी और ग्रिपी हो जाता है। और ये इसका H2H फुल व्यू डिस्प्ले दिया गया है इसमें। इसे इन्फिनिटी के नाम से लॉन्च किया है कंपनी ने, फुल HD सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ। इसकी PPI की बात करूँ 411 PPI है, बहुत ही अच्छा रेजोल्यूशन दिया गया है इस फ़ोन को। ये इसका यूजर इंटरफेस UI जो सैमसंग का कॉमन रहता है सभी फ़ोनों के लिए। अप एंड डाउन करोगे तो मेन मेन्यू ओपन होता है। और इसका टेस्ट करते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं एक बार। एंड्रॉयड ओरियो में क्या रहता है कि फास्ट रिबूटिंग रहती है। देखते हैं कितनी फास्ट रिबूटिंग है इस फोन की। सैमसंग, ये देखिए आप जैसे देख रहे हैं इसमें फास्ट रिबूटिंग दी गई है। एक अच्छे प्रोसेसर, एक्सनोस प्रोसेसर और ओरियो की मदद से फास्ट ओपन होगा ये फोन। कलरफुल डिस्प्ले, हाई प्रोसेसिंग, इसमें 1.8 गीगाहर्ट्ज़ का एक्सिनोस प्रोसेसर है। जैसे कि सैमसंग आप आजकल अपना प्रोसेसर यूज़ कर रही है, डिस्प्ले भी अपनी यूज़ करिए, प्रोसेसर भी अपनी यूज़ करिए, कैमरा तो अपनी ही बनाती है कंपनी। ये देखिए कैमरे की बात करूँ 16 मेगापिक्सल बैक कैमरा, फ्रंट भी 16 दिया गया है। जैसे कि 16 में इसमें दिया गया 1.7 अपर्चर वैल्यू, इसमें लो लाइट कंडीशन फोटोग्राफी बहुत ही अच्छी कर सकते हैं। और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल विद 1.9, बट इसमें दी गई है फ्रंट फ्लैश, इसमें भी आप लो लाइट कंडीशन में फोटोग्राफी अच्छी कर सकते हैं। और इसमें कुछ एड ऑन किया है कंपनी ने, जैसे कि फ्लैश, ये आप देख